स्वागत आप सबका आपके YouTube चैनल नेचुरल टिप्स विद मोनिका में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि वीडियो का थंबनेल आपने देख लिया है, आज की वीडियो में मैं कोई नेचुरल ब्यूटी टिप्स से रिलेटेड कोई रेमेडी आपके साथ शेयर नहीं कर रही हूँ। मैं आज शेयर कर रही हूँ एक हर्बल टी जो मैं आपको बताऊंगी वो भी बिल्कुल नेचुरली है। ये इसलिए बता रही हूँ क्योंकि अब होने वाला है मौसम चेंज, और मौसम चेंज होने के साथ साथ आती हैं बहुत सारी बीमारियों में जैसे खांसी जुकाम तो नॉर्मली है वो हो जाती है, और इसी को ठीक करने के लिए मैं आज एक हर्बल टी आपको बताऊंगी। हर्बल टी कह लीजिए या इसको कह लीजिए आप ग्रीन टी, या गाढ़ा भी इसको नॉर्मल लैंग्वेज में कहा जाता है। तो वही मैं आपको बताऊंगी। ये इन बीमारियों के अलावा अगर आपको मोटापे की दिक्कत है और साथ के साथ अगर आपकी इम्यूनिटी वीक है तो उसके लिए भी ये ड्रिंक बहुत ही हेल्पफुल है। चलिए देखते हैं इस ड्रिंक को कैसे बनाना है। उससे पहले जिसने भी अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो भी मेरे सब्सक्राइबर है जिसने चैनल सब्सक्राइब कर रखा और बेल आइकन को प्रेस नहीं कर रखा तो आप भी बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इससे नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी न्यू वीडियो की, मेरी जो भी न्यू वीडियो आगे आएगी उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। चलिए देखते हैं। चलिए अपनी रेमेडी हम रेडी कर लेते हैं। इसके लिए हमें ऐड करना है 3 कप के करीब वाटर। आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से देख सकते हैं। 2% के लिए मैं बना रही हूँ, तो आप इसमें वाटर ऐड करने के बाद इसको बॉईल करने के लिए हम इसको गैस पर रख देंगे। और गैस पर रखने के बाद मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें आपको क्या क्या ऐड करना है। जो भी ऐड करेंगे हम सभी नेचुरल प्रोडक्ट है, इसका कोई साइड इफेक्ट ऐसा कुछ नहीं होगा। अगर आपको किसी चीज़ से एलर्जी है तो आप वो यूज़ ना करें। सबसे पहले हम इसमें यूज़ करेंगे जीरा, और जीरे के बाद इसमें हम ऐड करेंगे सौंफ का जो नेचर होता है वो ठंडा ही होता है। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम मेथी दाना। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम दालचीनी और अजवाइन, और साथ के साथ अदरक भी हम इसमें ऐड करेंगे। अदरक को कूट कर इसमें ऐड करेंगे, और इसका स्क्रीनशॉट आप चाहे तो ले सकते हैं जिससे कि आपको याद रह जाए। जो वाटर हमें बॉईल करने के लिए रखा था बॉईल हो गया है। इसके बाद हम सभी चीज़ें इसमें ऐड कर लेंगे 1 बाय 1। जो भी इसमें ऐड कर रहे हैं हम सारे ½ टेबल स्पून के करीब इसमें आपको ऐड करना है। और ऐड करने के बाद इसको हम रिड्यूस होने के लिए गैस पर ऐसे ही रख देंगे। इसमें अजवाइन ऐड करने के बाद अब इसमें ऐड करेंगे हम दालचीनी आपको 1 पिंच के बराबर ही एक छोटा सा टुकड़ा इसमें ऐड करना है। और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम अदरक को आप कूट कर इसमें ऐड कर लीजिए, और इसको हम बॉईल होने के लिए ऐसे रख देंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, और चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें। देखिए इस तरह से हमारे ये जो पानी है ये 2 कप की करीब रह गया है, और इसको हम अब रिड्यूस होने के बाद इसको हम छान लेंगे। आप इसको 2 कप में अलग अलग छान लीजिए। और अब चल देखते हैं, कप में मैंने छान लिया, दूसरे में आपको दिखा रही हूँ। आप चाहे तो इसको दोनों टाइम भी यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि एक ही टाइम आप इसको यूज़ करें। अगर आपको ज़्यादा अच्छी लगे तो आप दोनों टाइम भी इसको पी सकते हैं। चलिए हमारी चाय तो हो गई है रेडी। आप चाहे तो इसको ऐसे भी पी सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नींबू भी ऐड कर सकते हैं। नींबू आपके ऊपर है कि आप इसमें ऐड करना चाहते हैं कि नहीं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप चाहे तो ऐड कर लीजिए, नहीं तो इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। हो गई है हमारी चाय बिल्कुल रेडी गाढ़ा। देखिए हमारी ग्रीन टी हो गई है रेडी। आपको दिखा देते हैं, पहले यकीन हो जाएगा कि ग्रीन टी है या नहीं है। अब इसको हम पी कर देख लेते हैं, आपको यकीन हो जाएगा कि मैं बना तो नहीं हूँ, पी नहीं रही हूँ। इसका टेस्ट आपको बिल्कुल अच्छा लगेगा, मुझे तो अच्छा लगता है। आप ये जरूर ट्राई करें, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, और जितना हो सके इसको मैक्सिमम आप शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इस तरह की और भी वीडियो अगर आप चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो टू।